अगर आपके फ़ोन में आवाज़ ज़्यादा सुनाई नहीं दे रहा है, जैसे कि आप वीडियो देख रहे हैं उसमें आवाज़ कम सुनाई दे रहा है और कॉल से बात कर रहे हैं उसमें भी आवाज़ कम सुनाई दे रहा है, या कुछ भी आप अपने मोबाइल में जब चलाते हैं उसमें आवाज़ कम सुनाई देता है, या आपके मोबाइल के आवाज़ कम हो गए हैं, तो आप अपने मोबाइल के जो आवाज़ है उसे 10 गुना बढ़ा सकते हैं सिर्फ 3 तरीक़ा से। तो पहले तरीका ये है कि आपको सेटिंग में आना है और यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारे फ़ोन में सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेटिंग में आने के बाद हम साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। और क्लिक करने के बाद इसमें एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा, सिस्टम साउंड के नीचे वॉल्यूम का ऑप्शन है, ठीक है, VOLUME वॉल्यूम, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको 4 तरीका दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे रिंगटोन है, मीडिया है, नोटिफिकेशंस है, सिस्टम है। तो आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप समझना होगा। जैसे कि मैं आपको समझा देता हूँ कि रिंगटोन वाला ऑप्शन है, तो ये है कि जैसे कि आपके मोबाइल पे कॉल आया तो आवाज़ कम सुनाई दे रहा है तो इसको फुल कर देना है, ठीक है। तो आवाज़ फुल सुनाई देगा, ये हो गया। और कॉल भी आएगा तो आवाज़ फुल सुनाई देगा, ये हो गया इसका, ठीक है। अब मीडिया मतलब सोशल मीडिया, आप लास्ट में सुने होंगे, जैसे कि सोशल मीडिया के बगल में सोशल उसके बाद मीडिया आता है। तो मीडिया कहने का मतलब ये है जैसे कि यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम या कुछ भी आप अपने फ़ोन में सोशल मीडिया पे यूज करते हैं उसका आवाज़ कम है तो इसको भी फुल रखना है, ठीक है। और नोटिफिकेशन, जैसे कि आपके मोबाइल पे कोई नोटिफिकेशन नहीं आता है या आता है तो आवाज़ सुनाई नहीं देता है, तो इसका भी आवाज़ फुल रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे सिस्टम है, जैसे कि आपके फ़ोन में जितने सारे मतलब काम हो रहे हैं तो मैसेज आता है तो सुनाई नहीं देता है, या कुछ भी होता है तो सुनाई नहीं देता है, तो ये सिस्टम के दायरे में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे मीडिया, रिंगटोन, नोटिफिकेशन, सिस्टम, ठीक है। उसके बाद यूज वॉल्यूम बटन्स फॉर द मीडिया, ये सब को ऑन रखना है, ठीक है। ये पहले तरीका में इतना बात आपको कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं काफ़ी मेहनत किया हूँ आप लोगों के लिए, तो एक लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया। अब पहला तरीका ये हो गया। अब दूसरा तरीका, इधर से आपको बाहर आ जाना है फुल करने के बाद, ठीक है। और इतना करने के बाद अब दूसरे तरीके में ये है कि अगर आपके स्पीकर में गलती से मतलब कोई धुलकन लग गए हैं तो उसे आप साफ़ कर दीजिएगा तो आवाज़ अच्छा सुनाई देगा, दूसरा तरीका। और तीसरा तरीका ये है कि अगर आपके फ़ोन के स्पीकर जब ख़राब हो गए हैं या पानी में भीग गए हैं तो आप उसे सुखा सकते हैं और सुखाने के बाद वो ठीक हो जाएगा और आवाज़ भी अच्छा सुनाई देगा। तो ये 3 तरीका आपको इस वीडियो में कंप्लीट बताया हूँ। तो मेरे चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो लाइक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए।